वाह, ये केला कितना मीठा है, आज तो मजा आ गया। अबे आलू के छिलके, तूने पूरा मुंह खराब कर दिया। आज तो इसका बदला लेकर ही रहूंगा। अब तो बर्दाश्त के बाहर हो गया, तुम दोनों को छोड़ूंगा नहीं। वाह, 100 का नोट, पहले उठा लेता हूँ, उसके बाद काम तो करना ही है। अबे ये हेलमेट कहाँ भाग रहा है? ये मोटा पागल तो नहीं हो गया? भाग ले बेटा, आज मैं भी देखता हूँ कि तू कितना भागता है। आज तो तुझे पकड़ के ही रहूंगा। मोटे के आने से पहले जल्दी से खा लेता हूँ। बाप रे, ये हेलमेट तो भगा भगा कर मेरा हालत खराब कर दिया। बस बहुत हुआ, मैं और नहीं भाग सकता।